अस्सलामुअलैकुम। इजी नॉलेज विद वकार में खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो में हम इस पंप के आयल को चेंज करना दिखाएंगे। मैकेनिकल आयल इसका किस तरह चेंज होता है। ये मोटर है, ये नट, यहाँ पे नेट लगा हुआ है जहाँ से आयल निकालेंगे। ये वाली गेज है जिससे आयल को चेक करते हैं। ये देखें, ये गेज के ऊपर आयल लगा हुआ है, इसको साफ करके आयल चेक किया जाता है। प्लास की मदद से इस नट को खोलेंगे। ये पुराना आयल यहाँ से निकलेगा। इसकी हालत काफ़ी ख़राब हुई हुई है। आयल को जल्दी से निकालने के लिए इसकी पुली को भी मूव कर रहे हैं ताकि मैकेनिकल पार्ट हरकत में आए। ये मोटर से आयल निकला है, इसकी बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हुई हुई है। नट को अपनी जगह पे टाइट करते हैं। ये नट को भी ब्लास की मदद से अच्छी तरह टाइट कर देंगे। ये कीव है, इसको लगाकर आयल डालेंगे ताकि आयल ज़ाया ना हो। ये गेज है, इसके ऊपर निशानात दिए हुए हैं, इन निशानों तक आयल होना चाहिए। इसको भी चेक करते हैं। ये देखिए आयल पूरा है। मोटर की आवाज़ काफ़ी हद तक कम हो गई है। अब जो हल्की फुल्की आवाज़ आ रही है ये इसके पिस्टन की रगड़ खाने की वजह से आ रही है, जो कि काफ़ी अरसा ये चल रही है। हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, इस पर कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।